एक बड़े से जंगल के बीचों बीच बड़े से पेड़ में एक प्यारा सा तोता अपना घोंसला बना के रहता था। उसके अंडे से अब एक नन्हा तोता भी बाहर आ गया था। तब उसी समय एक इंसान आकर वही पेड़ को काटने लगा जिसमें तोता रहता था। तब फिर तोता का एक प्यारा दोस्त खरगोश को पता चला तो वो अपना दोस्त को बचाने आ गया। और तोता और उसके नन्हा बच्चा को खरगोश